بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله تعالى کی توفیق سے اور پھر اس کی موفق بنا، یہ کہہ لیجیے کہ بے بنا جو آدمی کے اوپر رحمت نازل کرتا ہے، اس کی رحمت سے اور انشاءاللہ اس کی برکت سے ہم لوگ جو ہے پھر ایک بار سیرت نبی کے درس سے مستفید ہونے جا رہے ہیں. وہی سیرت نبی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں اے ٹو زیڈ، یہ کہہ لیجیے کہ سر سے لے کے پاؤں تک، اور زندگی کے جو ان کے 63 سال کے ایام تھے، 63 سال کی جو راتیں تھیں، ان ساری چیزوں کو سیرت نبی میں اپنے اپنے انداز میں بہت سارے لوگوں نے احاطہ کیا. کسی نے مختصر، کسی نے طویل، سب نے اپنے حساب سے بہت کیا. اس کا ایک حصہ ہم لوگ مدینے کی ہجرت نہیں بلکہ مدنی زندگی کا کچھ حصہ ہم لوگ ایک بار اس سے پہلے جو سیرت نبی کا دورہ ہوا تھا اس میں پڑھ چکے ہیں، اور اس میں ہم لوگ غزوہ بدر تک پہنچے تھے، اور بہت ساری چیزیں میں نے شارٹ کر کے مختصر کر کے دو چار بار پڑھ کے ذہن میں رکھ کے آپ لوگوں کو بتا دیا تھا. اس مطلب میں چاہ رہا ہوں کہ جیسے کتاب پڑھی جاتی ہے، کتاب پڑھی جاتی ہے اس طرح پڑھا جاتا ہے، کوئی چیز چھوٹنے لگا، کوئی چیز چھوٹے نا. میں اس کی وہ بھی کرتا رہوں گا، مطلب وضاحت بھی کرتا رہوں گا، لیکن پڑھ پڑھ کے آپ کو ایک ایک لائن دو لائن پڑھ پڑھ کے بتاتا رہوں گا. اس میں یہ رہے گا کہ نہ تاریخ چھوٹے گی، نہ کسی کا نام چھوٹے گا، نہ واقعات جو ادھر ادھر ہوں گے گڑبڑ نہیں ہوں گے، نہ جو ہے آپ کوئی چیز ہوگی. تو ہم لوگ جو مدنی زندگی کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر تھا، جو ہجرت تھی، وہاں سے شروع کیے تھے، اور جنگ بدر میں جو شہید ہوئے تھے، اور اس کے بعد کفار مشرکین میں سے جو لوگ مارے گئے تھے ان کے ساتھ کیا سلوک ہوا، اور بعد میں ان کو دیت لے کر کیسے چھوڑا گیا، وہ ساری چیزیں ہم لوگ پڑھ چکے تھے. اب جو ہے آ جاتے ہیں غزوہ بدر، غزوہ احد میں. جنگ بدر جو تھی وہ کہاں ہوئی تھی یہ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا، وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان پہ ایک جگہ بدر کا مقام ہے، وہاں پہ یہ جنگ ہوئی تھی. اور اس کے بعد اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سن بھی دیکھ لیجیے کہ سن 2 ہجری، رمضان 17 رمضان جمعہ کا دن تھا، بہت مشہور ہے وہ کہ 17 رمضان جمعہ کا دن تھا، اور سن 2 ہجری میں وہ جنگ بدر ہوئی. اور اس کے بعد چین نہیں ملا کافروں کو اس ہار کا بدلہ لینے کے لیے، پھر کھڑے ہو گئے، پھر تیاری کرنے لگے کچھ اور ہو جائے. تو جنگ احد جو ہے وہ اس کے لگ بھگ 1 سال کے بعد اگلے سال شوال میں، شوال 3 ہجری، کتنے مہینے بن گئے؟ شوال 3 ہجری، لگ بھگ 13 مہینے، لگ بھگ 13 مہینے کے بعد جو ہے 13 مہینے میں تیاری ہو گئی. 13 مہینے کے اندر اندر دونوں جو ہے دونوں طرف سے اپنے آپ کو کھلا رہے تھے اور غصے میں لا رہے تھے اور تیاری ہو رہی تھی. تیاری کرتے کرتے 13 مہینے کے بعد پھر یہ جنگ ہوئی. اس میں جو کتاب ہے میں اسی حساب سے چلوں گا تاکہ نا وہ کسی کوئی چیز چھوٹنے نہ پائے. تھوڑا اس طرح لگے گا کہ شاید جو بوجھپن کا احساس ہو، بھاری پن کا احساس ہو، یا جو ہے کہتے ہیں نا کہ مزہ نہیں آنا درس میں، ایسے ڈائریکٹ کر دیتے ہیں بغیر کسی کتاب میں دیکھے تو اس کا وہ الگ چیز ہوتی ہے، لیکن بہت ساری چیزیں چھوٹ جاتی ہے. جیسے اس سے پہلے تھا میں نے بہت ساری چیزیں بیان کی، اس میں کچھ چیزیں گڑبڑ ہو گئی، نیچے اوپر ہو گئی تھی، اور کچھ چیزیں جو ہے ذہن میں رکھنے کے باوجود نکل جاتی ہے، وہ بات کہیں سے کہیں نکلتی ہے اور وہ نکل ہی جاتی ہے. اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ اس کو پڑھ کے چلا جائے. غزوہ قریش بھی بدر کی انتقام کی تیاری کر ہی رہے تھے کہ مقام قردہ میں ان پر ایک اور مار پڑ گئی. اس کا کیا مطلب ہوا؟ کافروں نہیں، ابھی غزوہ بدر جب ختم ہو گئی اس کے بعد جو ہے وہ احد کی تیاری کر رہے تھے کہ مسلمانوں سے چل کے جنگ لڑا جائے کوئی جنگ. اسی بیچ میں ایک مرتبہ اور جو ہے ان لوگوں کو سہنا پڑ گیا، یعنی شکست ہو گئی. مقام قردہ جو ہے، قردہ ایک جگہ ہے، وہاں پہ ان کو ہزیمت اٹھانی پڑی. اب یہاں پہ انہوں نے لکھا نہیں ہے کہ وہ کس صورت میں، مطلب یہ ہے کہ بہرحال ان کی ہار ہوئی وہاں پہ، چاہے والے غنیمت کے شکل میں چاہے کسی اور کی شکل میں ان کو نقصان اٹھانا پڑا.
तो उसका नतीजा ये निकला कि अभी तो वो तैयारी कर रहे थे और हारे हुए थे नजर बदरे में, नतीजा ये निकला कि जब फिर दोबारा हार गए और भग गए और उनका गुस्सा जो है और भग गया और उन्होंने तैयारी की रफ्तार जो थी और तेज कर दी। चलो मुसलमानों को कला कभी अमा कर ही देते, वो तो पहले दिन से यही कोशिश कर रहे थे, पहले दिन से ही उस कुफार कुरैश जो थे वो यही कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह मुसलमानों का खात्मा कर दिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी बार उनको मारने की कोशिश की, ऊंट की उछड़ी तक जो उनके ऊपर डाल दी, गले में फंदा डाल दिया, हजरत अबू बकर न रहते तो पता नहीं क्या होता, अल्लाह ने उतना मुकद्दर में लिखा था उनको पहुंचना था, लेकिन बहरहाल इन लोगों ने अपनी कोशिश की। उसके बाद जब जब हिजरत करे, हिजरत के पीछे पीछे कहाँ तक आ गए, अगर घोड़ा धंसने वाला वाकया नहीं होता तो उसने पा लिया था, लेकिन अल्लाह ताला ने हर तरीके से बचाना था। जब ये हुआ हार गए, उनका गुस्सा और भड़का और जो है रफ्तार तेज कर दी मुसलमानों से लड़ने के लिए और उसका ऐलान कर दिया कि जो चाहे हमारे ग्रुप में शरीक हो सकता है। रजाकाराना भर्ती होती है ना, रजाकाराना भर्ती के लिए दरवाजा खोल दिया। यहां तक के हबशी जो थे, हबीश जमा है हबशी जो थे, काले होते हैं इधर के नेग्रो बोलते हैं, एथोपियन पूरे अफ्रीकियन जितने होते हैं सब उसमें आ जाते हैं, तो ऐसे लोगों को भी भर्ती कर लिया। जबकि उनको बड़ी चिड़ होती थी काले लोगों से, वो दौर था वो चिड़ होती थी, लेकिन उसको भी भर्ती कर लिया और तरगीब और तहरीज के लिए कुछ शायर खास किए। अब देखिए जिस वक्त जो चीज चलती रहती है उसको वही काम किया जाए तो लोग जो है उसकी तरफ राहिब होते हैं, और अगर दूसरा कोई काम किया जाए तो राहिब नहीं होते। मैं खेल के साथ देता हूँ, इंडिया में आमतौर से खेल जो है सबसे ज्यादा खेलने वाला पसंदीदा खेल क्या है, क्रिकेट है, तकरीबन छोटे बड़े सभी उसको पसंद करते हैं। लेकिन अगर जो है उसी पैमाने पे, जिस पैमाने पे क्रिकेट है उसी पैमाने पे कोई और खेल जो उतना ज्यादा मशहूर ना हो, अब मान लीजिए मिसाल के तौर पर कबड्डी उतना मशहूर नहीं है, या जो है गोल्फ वगैरह है ये भी उतना मशहूर नहीं है, तो अगर इस तरीके से लोगों को खेल की तरफ मुतवज्जह करना हो तो गोल्फ वगैरह से या कबड्डी से पूरी पब्लिक मुतवज्जह होगी नहीं होगी। तो ये लोग जो थे उस वक्त और दूसरा काम तो नहीं किया, तो इन लोगों के दौर में शेर व शायरी बहुत होती थी, कुफारे कुरैश के दौर में शेर व शायरी बहुत होती थी और अल्फाज की फसाहत व बलागत ये बड़ी रिवाज पाई गई थी। तो इसके लिए उन्होंने शायरों का अहतमाम किया कि शायर आए जो अपने अल्फाज में जो कुफारे कुरैश है उनके जो साथियों इनको उभारे, इनको तरगीब दे जंग करने के लिए और लड़ने के लिए तैयार करें, तो उन्होंने शायरों का अहतमाम किया। यहां तक के 3000 फौज का एक लश्कर तैयार हो गया। 3000 मामूली नहीं है, 3000 बहुत होता है, 3000 लड़ने के लिए वो भी असलहे के साथ बहुत हो गया। जिसके पास 300 ऊंट और 200 घोड़े और 700 जिरहे है ना, बहुत है 700 जिरहे, आप जोड़ लीजिए कि ऊंट 300 घोड़े 200 500 हो गए, जिरह जो है वो 700 7 5 12 12 लगभग आधी जो फौज थी वो ऊंट पे या घोड़े पे या जिरह से मुसल्लत थी। और उसके मुकाबले मुसलमानों का क्या आलम था, इनके पास गिनती भी थी, क्या है गिनती भी थी। अब ऐसे लोगों को जिनको उन्होंने हायर किया था, ये कहते हैं शायरों को हायर किया था, ऐसे लोगों का काम था भड़काना, जोश दिलाना, मुसलमानों के खिलाफ जो है जहर भरना, बहादुरी उनके बहादुरी की तारीफ करना, मतलब कुफारे परेश की बहादुरी की तारीफ करना, और सुपह सलार कौन था, इसका सबका सरगना कौन था है, नहीं अबू जहल तो अब यहाँ तो मार दिया था, पूरी कौम का जो सरगना था उस वक्त अबू सुफियान इस्लाम नहीं लाए थे, गैर मुस्लिम थे,
और अलम परदार जो थे वो बनी अब्दुद्दार के बहादुर लोग थे। उस वक्त कुफाले परेश पे जो बनी अब्दुद्दार थे ये लोग बड़े ताकतवर गिने जाते थे, बड़े बहादुर गिने जाते थे, इसलिए उनको झंडा दिया, झंडा उठाने का काम जो उनको दिया, और बाकी जो सुपर सालारी का काम था, दिमाग वाला काम था। देखिए उस पर जंग बदर में कैसे अबू सुफियान ने अपने आप को बचाया था, लेके चले गए थे समुद्र के किनारे, उधर से रास्ते बचा के निकल गए थे। तो अबू सुफियान जो थे उनको सुपर सालारी दी, दिमागी काम कि कैसे जो है फौज को सेट करना है और कैसे जो है उनको मुसलमानों के खिलाफ लगाना है, कैसे उनको जो है जोश भरना है, वो सब सारा काम कर अबू सुफियान ने। ये लश्कर इतना भर दिया, इतना पंपिंग कर दिए, तो बिल्कुल गुस्से में चूर हो गए। अब मारे गुस्से ने 400 किलोमीटर का सफर किया है लोगों ने और मदीना के अतराफ में पहुंचा, मदीना के अतराफ में करीब करीब में, और जबले आइनैन और खुद के करीब वादी तनात के दामन के खुले मैदान के अंदर डेरा डाल दिया। अब मैं असल में नक्शा रहता तो मैं उसको बताता कि देखिए ये जगह है, ये अहद पहाड़ है और ये वो चीजें हैं, ये चीजें। अब जो इसमें जो किताब में लिखा हुआ आयरे और उसके बाद जो वादी तनात, ये सब एकदम खत्म हो गया, वहां पे घर बने हुए हैं, वहां पे घर बने हुए हैं। आपको बताऊंगा मैं तो शायद समझ में, लेकिन एक नक्शा रखी जाए। अब ये कह लीजिए कि आप वहां से जाइए, क्या नाम है, कुबा से, कुबा वाला रास्ता, मक्के से कुबा वाला रास्ता जाता था, उस वो जो कुबा है शार कुर्बान वाला, वो बहुत पुराना रास्ता था, लगभग वही लोग इस्तेमाल करते। उस रास्ते से होते हुए जब मदीना जाएंगे तो पीछे के साइड से रास्ता आता है और रास्ता जबले उहुद के करीब से होकर मदीने के अंदर आता था। लोग जो है पीछे के साइड से आते, अभी तो आप जाएंगे तो इधर से जाते हैं ना, जो तरीक हिजरा करके वो बिया रानी की तरफ से निकल जाते हैं, ये सब रास्ते से निकल जाते हैं। उस वक्त था कि आप कुबा, कुबा का जो शार कुर्बान है वो रास्ता जाता था कट के घूम घाम के जबल उहुद की तरफ जाता था, हाँ जबल उहुद की तरफ, फिर उधर से घूम के आता था। वैसे मेरा बोर्ड भी चले भैया, वो करीब उसके पहुंचे और वहां पे जाके डेरा डाल दिए, वहां पे वो लोग पड़ गए कि यहाँ यहाँ पे था। ये जुमा का दिन वो लोग पहुंचे, जो पहुंचने का दिन था वो जुमा का दिन था और शव्वाल की 6 तारीख थी। सोचिए ईद हुई है, लोग जो है अभी अपनी ईद खत्म नहीं हुई, कम से कम यहाँ पे 10 दिन की ईद होती है ना, लेकिन सऊदियों में 10 दिन की ईद होती है, अपने आप लोग जो है 10-15 दिन तो ईद मनाने लगे। अभी छठा दिन था और छठे दिन जो है जाके डेरा डालते, इसका मतलब कि वो पहले चले हुए थे, कम से कम रमजान के आखिर आखिर में चले होंगे, या जो है हो सकता है चांद रात को निकले रहे हो या ईद करके निकल गए हो। ईद तो सबकी होती थी, ईद पहले भी मनाई जाती थी ना, जब जमाने जाहिर में भी ईद बकरीद होती थी अपने वक्त पे, उसका तरीका अलग था, उस वक्त उसको वो करते थे, लेकिन ये सब सारी चीजें पहले से चली आई। उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लश्कर की आमद से तकरीबन 1 हफ्ता पहले खबर हो गई, 1 हफ्ता पहले, और पहले जो जासूसी का निजाम था या जासूसी का नेटवर्क था वो बड़ा तगड़ा हुआ करता था, बहुत तगड़ा हुआ करता था। हर आदमी जो है अपने बचने के लिए अपना सिस्टम कायम किया हुआ था और अपना तरीका इख्तियार किया हुआ था, तो उस वक्त हर आने जाने वाले की खबर ली जाती थी, लोग जो है निगाह में रखते थे, अपने आदमी को बगैर किसी काम के भी दौड़ाते रहते थे ताकि जाए और जो है दूसरों की खबर लेकर आता रहे, इस तरह की खबरें मिला करती थी। और लोग होते थे जाते थे कुछ दूर गए, फिर उसके आगे कुछ और रहते थे उसे खबर लेते थे, और झूठ बोलने का उतना रिवाज नहीं था जिस जैसे आज, अब जो है झूठ बोलने का रिवाज हो गया है आमतौर से, लोग जो झूठ बोलने में लोग समझते ही नहीं है या जो है खराब समझते ही नहीं है। उस वक्त अगर जब वो सब जो है ये थे फारे मुश्रकीन थे या जो है और थे, लेकिन इतना ज्यादा झूठ नहीं रहता था जिस कदर अब आम हो। तो लोग जो थे जो चाहे गैर मुस्लिम हो मुस्लिम, देखिए जंग बदर वाले ने आए थे ना, एक आदमी ने बताया था रास्ते की सारी खबरें दी थी, याद होगा आपको बताया था, तो उस वक्त भी चाहे वो मुस्लिम हो ना मुस्लिम हो तकरीबन सही चीजें बताते थे ना माशाल्लाह, जो चीज गलत बताना था गलत बता ही देते थे। तो इस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1 हफ्ते पहले खबर लग गई कि लश्कर वहां से चल चुका है और वो मदीने की तरफ आ रहा है, और ये हालत है उसकी कि
कि शायर भी है, औरतें भी हैं, और उसके बाद जो है जिरहें भी है, सारी पूरा डिटेल उनको पता लग गया कि वो फला बहादुर जो है वो आ रहा है। हाँ, उसका सुफियान का नाम भी ले लीजिए, चाहे जो है आज के दौर में जैसे कहा जाता फला बहादुर, तो नाम ले लेके फला बहादुर हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हंगामी हालात से निपटने के लिए और मदीना की हिफाजत के लिए फौजियों का इंतजाम करवाया। जाहिर सी बात है कि जब जो है कोई किसी के बारे में पता लगेगा कि वो हमारे ऊपर हमला करने के लिए आ रहा है तो हम उसका इंतजाम करेंगे, इससे बचने की राहें चुनेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने के अंदर जो मुसलमान थे उन लोगों को जमा किया, इकट्ठा किया, और उसके बाद मीटिंग शीटिंग करके फौजियों की एक तला गर्दी बोलते हैं ना उर्दू में, फौजियों की टोलियां तैयार की। फिर जब लश्कर पहुंच गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार हो और वो भी आके तैयार हो, फिर जब लश्कर पहुंच गया तो आपने मुसलमानों से दिफा के मुतालिक मशवरा किया। अभी तो सिर्फ फौज बना दी, फौज तैयार कर दी, अब उसके बाद जो है अब मशवरा कर रहे हैं कि कहां पे चल के जंग लड़ी जाए। जैसे जंग बदर में था तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, काफी दूर गए, लगभग 150-200 किलोमीटर है, उतनी दूर जाके जंग किया। लेकिन ये जो है बिल्कुल सर पे या घर पे आके सवार हो गए, यहाँ पे किस तरह लड़ा जाए, चल के बाहर जो मुकाबला किया जाए, शहर से बाहर निकला जाए, या जो मदीने के अंदर रुका जाए, या इनको जो है कोशिश किया जाए कि जो मदीना के हदूद है उसी के बाहर रोक दिया जाए। तो बहर उसके लिए मशवरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुद राय ये थी, खुद राय ये थी कि मदीने के अंदर किला बंद हो जाए। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय थी कि अपने अपने घरों में सब लोग कैद हो जाए, उनका मुकाबला करें। ये बड़ी खतरनाक थी हालत, है कि नहीं। मर्द गली कूचों के नाकों पर लड़ाई करें, यानी घर से बाहर निकल जाए और गली कूचे जो आते जाते हैं जब उधर से आएंगे तो जो है लड़ाई उसे की जाए। इस तरह लड़ाइयाँ होती भी है, जो गोरिल्ला जो जंग होती है तो इस तरह लड़ाइयाँ होती है। और औरतें घरों की छतों से, घरों की छतों से ईंट पत्थर और जो दूसरी चीजें फेंक सकती हैं, या आपके गर्म पानी बोतल में गर्म पानी करके जो ऊपर फेंक सकती हैं, उसमें जो है कुछ और डाल के फेंक सकती हैं, मतलब है दिफा करने का तरीका। उस वक्त जो चीज रही होगी तलवार की अलावा वो इस्तेमाल कर सकती थी। रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबई ने भी इस राय से इत्तेफाक किया। क्यों? इसलिए कि उसको जो मदीने के बाहर निकलना ना पड़े, सिर्फ इसलिए कि मदीने से बाहर निकल के जाना ना पड़े। डरपोक आदमी, मुनाफिक आदमी था, इसलिए उसको करना क्या था, जितना वो उस अंदर रह सके वो रहने की कोशिश करता था, और जाएगा निकल के जाएगा तो उसको कॉल खुल जाएगा, लड़ाई करेगा नहीं, पीछे पीछे बैठा रहेगा, लोग समझ जाएंगे क्या इसके अंदर। लेकिन लोग जो अलर्ट हो चुके थे समझते थे। अब्दुल्लाह बिन उबई ने इस राय से मुआफ़त की, गोया वो चाहता था कि घर ही बैठा रहा और जंग से पीछे रहने की तोहमत भी न लगे, ये उसका मकसद था। पीछे बैठा रहूंगा और जंग में पीछे अगर नहीं भी गया तो ये तोहमत नहीं रहेगी कि जंग में शरीक नहीं हुआ, घर में है कैद हो जाऊंगा, चलो। लेकिन जो जवान थे, जो जोशीले जवान थे, उन लोगों ने अपना जोश दिखाया और खुली जगह पर दो दो हाथ करने के लिए इसरार किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राय मान ली इस राय को कि चल के बाहर निकल के जो जंग किया जाए। इस राय को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया, मान लिया, और लश्कर को तीन दस्तों में या तीन हिस्सों में या तीन बटालियन कहते ना, तीन बटालियन में उसको तकसीम कर दिया। एक दस्ता महाजरीन का था जिसके आलम बरदार हजरत मुसअब इब्न उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। यही वो मुसअब इब्न उमैर हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज्यादा मुशाबहत रखते थे, बहुत ज्यादा मुशाबहत हत्ता कि चेहरा। और जब वो शहीद हुए तो अफवाह उड़ गई थी ना, आगे तक क्या आएगा कि अफवाह उड़ गई थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए। दूसरा कबीला जो औस का था, औस मदीना के लोग थे, एक तो मुहाजरीन हो गए जो आए थे मक्का से आए थे वो हो गए, दूसरा कबीला औस का था जिसके आलम बरदार हजरत उसैद इब्न खुदैर, हजरत उसैद इब्न हुज़ैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, और तीसरा खज़रज का जिसके आलम बरदार हजरत हब्बाब इब्न मुंज़िर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अजमईन थे। ये तीन दस्ता अलग अलग हो गए। अच्छा, औस और खज़रज बड़ा मशहूर है ना, बहुत मशहूर है, बल्कि यहाँ तो नहीं होता जाता सुना जाता, लेकिन अब जब आप मदीने के अंदर निकलेंगे, मदीने में रहेंगे, वहाँ क्या चीज़ तैयार करेंगे, तो
और हर दूसरा तीसरा जो आपको आवासीय करके मिलेगा या खजाजी मिलेगा। तो अपने आप को बहुत से उस कबीले के लोग या बाद में दूसरे दूसरे नाम से लिखे जाते हैं, तो कुछ लोग इस तरह भी मिलते हैं। पर ये दो कबीले थे जो दोनों के अंदर हर वक्त हम लोग कहते हैं चित्तौड़ भेजा घुमा करते थे, हर वक्त जो है एक दूसरे के तत्व के दर पर लगे रहते थे। लेकिन जब इस्लाम लाए तो दोनों को इतने अपनी अपनी बहादुरी दिखाई और दोनों जो है बिल्कुल एक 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 तालिब दो जान, एक एक तालिब दो जान इस तरह पे। और इसीलिए इनकी ताकत को देख के इनकी इनकी जो लड़ाई का तजर्बा था उसको देख कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन हिस्सों में तकसीम किया था। एक मुहाजिरीन का अलग कर दिया, जो मक्का से गए थे उनका अलग कर दिया, क्योंकि ये आप लोग एक तरफ हो जाए। और ये एक तरह के तरीके से सही भी है कि जो जिसके साथ ज्यादा एडजस्ट होता है, जिसके साथ कंफर्टेबल महसूस करता है, उसके साथ ही वो दूसरा काम करे तो वो ज्यादा बेहतर होता है। फिर उसके बाद जो दूसरा हिस्सा था उसको औस के कबीलों के साथ में लगा है, और तीसरा खजर, तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर असर की नमाज के बाद जबले उहुद का रुख किया। कितनी दूर है देखने में, कितनी दूर है, अगर आप गाड़ी लेकर जा रहे हैं तो 5 मिनट में पहुंच जाएंगे। अब तो रास्ता भी सीधा बना दिया है, बिल्कुल सीधा, कहीं से वो नहीं है। और मकामे शेखैन पर पहुंचकर लश्कर का मुआयना, थोड़ी दूर जाके आप, असल में वो बिल्कुल सीधा जाने का रास्ता नहीं था उस वक्त, जो रास्ता था वो बिल्कुल सीधा ऐसे नहीं था, ऐसे था घूम घाम के इधर उधर से जाना जा रहा होता था। बीच में वादी थी, वादी में से पानी भी नहीं बाहर करता था, और उसके बाद जो है कुछ पहाड़ियाँ थी छोटी मोटी इधर उधर, तो लोग जो रास्ता पहले से बना हुआ था उसी के हिसाब से लोग जाया करते थे, इधर घूम घाम के इधर उधर जाया करते थे। तो एक जगह थी जिसका नाम शेखैन है। आप देखेंगे जब वो शेखैन की जगह तलाश करेंगे तो आपको जबले खुद सामने दिखेगा और शेखैन इधर दिखेगा, इधर दिखेगा, इतना फर्क है कि मदीने से निकल के आप जो है कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, रास्ते ही नहीं था। छोटे वहां पे लश्कर का मुआयना किया कि कितने लोग हैं, सब लोग तैयार हैं कि नहीं है। जो छोटे थे उन्हें वापस कर दिया, जो उम्र में छोटे लग रहे थे उन लोगों को वापस कर दिया। अलबत्ता एक सहाबी थे राफे इब्न खदीज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो छोटे थे और उनके छोटे होने के बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दे दी। छोटे थे गालिबन उनकी उम्र जो 16 साल थी, पर यही मैंने पढ़ा था कहीं बुजुर्ग था कि 16 साल के आप उसके आसपास उनकी उम्र थी, और उनको इजाजत सिर्फ इस बिना में दी उस उम्र में 14-15-16 साल जो भी उम्र थी उनकी, उस उम्र में वो तीरंदाज बड़े बेहतरीन चलाते, तीर बड़ा शानदार चलाते थे, बिल्कुल निशाने पर जाके लगता था। बहुत से लोग बड़े माहिर होते हैं तीर चलाने में कि अगर 54 रख दिया जाए तो 54 पर मार दे, इतना शानदार निशाना होता बाद लोगों का। तो उस पर जो है जब उनको इजाजत मिल गई बड़े माहिर होते तीर चलाने के, तो समूरा हबीब जुंदुब, एक तो जुंदुब इब्न जुनादा है, एक ये जो है समूरा इब्न जुंदुब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि मैं राफे से ज्यादा ताकतवर हूँ, उनसे ज्यादा मुझे ताकत है, मैं उनको पछाड़ सकता हूँ, मैं उनको हरा सकता हूँ। लगभग दोनों उम्र में एक जैसे थे, और उनको इनको क्या नाम है राफे इब्न खदेज को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीर अंदाजी बेहतरीन करने की वजह से इजाजत दे दी। तब उनके मुकाबले में जब देख रहे हैं कि वो जा रहे हैं, मैं भी उसी उम्र का हूँ, मैं नहीं जा रहा हूँ, तो समरा बिन जुंदुब जैसे उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं भी जाऊँगा, उन्होंने भी इसरार किया मैं भी जाऊँगा, नहीं तो उन्होंने कहा कि मैं पछाड़ दूंगा इनको, ये पटक सकता हूँ, हरा सकता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को कुश्ती करा दी। चलो ठीक है, देखते हैं अगर मतलब उनकी बात सही निकली समरा की कि राफे को पटक दे रहे हैं या हरा दे रहे हैं तो ले लेंगे, और अगर हार गए, जब इनसे हार जाएंगे तो दूसरों से लाभ वाला हार जाएंगे। दोनों में कुश्ती हो गई कि हजरत समरा जो थे राफे को पटक दिया, राफे तो जीत गए, राफे जो तीरंदाज थे वो हार गए, और जो समरा की जुंदुब थे जो कहते हैं इसे ताकत में ज्यादा ताकतवर हूं वो जीत गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को अपने साथ ले लिया। उस वक्त जज्बा एक अलग सा होता है, अल्लाह ताला जब किसी की मोहब्बत देता है तब
बड़ा टूट के देता है। ऐसा उन लोगों का ईमान था कि लड़ने जा रहे पता नहीं जिंदा आएंगे कि नहीं आएंगे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है गर्दन कट जाएंगे लेकिन वापस नहीं आएंगे। उनका ईमान इतना मजबूत था, ये अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक थी जो इस कदर की थी कि वो लोग वापस नहीं पलटते। बड़ दोनों गए, कुश्ती हुई, लड़े और जो है हजरत सबरा को भी इजाजत मिल गई। मकाम शेखैन पे जो जगह बता रहा हूँ थोड़ा साइड पे करीब पहुंचे थे, तो एक किलोमीटर या डेढ़ किलोमीटर वहां से ना होगा मदीने के अतराफ से निकल के टेढ़े मेढ़े जाना होता है। तो वहां से पहुंचने के बाद अब मगरिब के वक्त निकले थे, अरे असर के वक्त निकले थे और मगरिब की और ऐशा की नमाज वहीं पढ़ी और वहीं पे रात गुजारी। लश्कर की हिफाजत के लिए 50 पहरेदार मुकर्रर कर दिए, लश्कर की हिफाजत के लिए 50 तीरंदाज नहीं पहरेदार, पहरेदार तीरंदाज भी आगे आ गए, 50 पहरेदार मुकर्रर कर दिए। फिर अखीर रात में फजर से पहले कूच कर दिए, वहां से फिर निकल गए और शौक नामी एक जगह पर फजर की नमाज पढ़ी। देखिए इसके अंदर हिकमत देखी है और यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़हानत देखी है कि जब निकले हैं तो असर का वक्त कितनी दूर जाना, अगर 5 किलोमीटर के बजाय पैदल जाना था और रास्ता इधर उधर से 8 किलोमीटर मान लीजिए, वो लगभग वहां से हराम से मेरे ख्याल से इस वक्त जो है वो लगभग 5 किलोमीटर या और कमी है, 5 किलोमीटर पहाड़ जहाँ से स्टार्ट होता है वहां पे और उससे पहले जो जंग हो रही थी उससे पहले हो रही थी। और उस वक्त जो है थोड़ा सा गए, असर की नमाज पढ़ी, खबर तो लग गई होगी उन लोगों को भी इसलिए कि खबर तो लग जाती थी और मदीने के अंदर मुनाफिकीन भी मौजूद थे जो खबरें पहुंचा रहे करते थे और यहूद भी थे वो भी जो है मुसलमानों के दुश्मन थे वो भी खबरें पहुंचाया करते थे। तो खबर तो उन लोगों को लगी होगी पक्का कि लश्कर वहां से निकल चुका है, वो लोग इंतजार में रहे होंगे या कोशिश कर रहे होंगे कि ऐसी जगह पर बैठ जाए जहाँ पर मुसलमानों को ताक ताक कर नुकसान पहुंचाया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले असर के बाद मगरिब और इशा एक करीब की जगह पर पहुंच गया और कहा वो लोग इंतजार कर रहे और वहीं रुक गए 1.5 किलोमीटर में रुक गए। इंतजार करेंगे तो कितना करेंगे, जो मुझे कहना है हिकमत देखिए जहानत देखिए कि एक आदमी का असर से इंतजार, असर के बाद निकले 4-5 किलोमीटर जा रहा है तो वो इंतजार तो आप ये करें ना चलो मगरिब तक आ जाएंगे इशा तक आ जाएंगे ज्यादा से ज्यादा 9 बजे तक आ जाएंगे यही होगा ना, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पे रुक के रात गुजारी। उन लोगों को धोखा देना मकसूद था कि वो जो इंतजार कर रहे हैं वो ये सोचे कि ये लश्कर जो है कहीं और चला गया या भाग गए, उनके दिमाग में ये भी आ सकता था कि ये लश्कर जो भाग गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात गुजारी वहीं पे, अगर उन लोगों को पता भी होता कि चलो वहां पर रुक गए हैं तो उसके आगे इंतजार करते कि सुबह होगी तब ही आएंगे। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया क्या कि फजर की नमाज से पहले ही वहां से पूछ कर वहां से निकल गए, फजर की नमाज अभी नहीं वो सब कुफार मुशरिकीन तो हाथी घोड़ा बेच के सो रहे होंगे, फजर की नमाज आगे जा रही और बिल्कुल जो करीब का करीब की जगह थी वहां पहुंच गए। फजर की नमाज वहां पर पढ़ी, शौक नामी जगह पर एक जगह नमाज पढ़ी, यही अब्दुल्लाह बिन उबई ने बगावत कर दी। यही पे अब्दुल्लाह बिन उबई जो पहले ही डर रहा था वो तो सोच रहे थे जंग में ना जाना पड़े, यहाँ पे उसने बगावत की और अपने 300 साथियों को लेकर वापस पलट गया। असल मकसद इसका ये था, खबरें तो दे रहा था, जब ये देखा कि अब करीब है पहुंच गया मामला बिल्कुल करीब है अब यहाँ पर करो बगावत करो ताकि जो है ना इनके हौसले पस्त हो जाए, इनके जो मोराल है वो डाउन हो जाए। लेकिन ये भी मुसलमान थे, ईमान से लबरेज, पैसा ना हो मालदारी ना हो ले उसके बावजूद जो है ईमान इतना पुख्ता था कि चाहे कोई जाए चाहे कोई आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया आमन वसल। यहाँ पे जो अब्दुल्लाह बिन उबई था उसने बगावत की और अपने 300 साथियों को लेकर वापस पलट गया। और लश्कर कितना था, लश्कर टोटल 1000 था, 1000 मुसलमानों का लश्कर था, ये बताया नहीं हमको अभी नीचे आ गया, 1000 का लश्कर था और उसने 300 को लेकर पलट दिया। उसकी वजह से बनू सलमा और बनू हारिसा में भी वो भी मतलब ज़ुर्फ़ की लहर दौड़ गई, इसका मतलब ये हुआ कि वो भी जो है डावाडोल हो गए कि जाए कि न जाए। ये बहुत बड़ा मसला था, बहुत बड़ा मसला था कि अगर मान लीजिए 100-200 और चले जाते
तो लश्कर कितना बचता? 500-400 बच जाता, आधा हो जाता। और काफिरों की जो तादाद थी 3000 थी, उनके पास जिरह थी, उनके पास ऊंट थे, घोड़े थे, घूम फिर के आ सकते थे। अबू सुफियान और हजरत खालिद बिन वलीद जैसे सिपाही सालार मौजूद थे। अच्छा, ये लोग जो है, जब अब्दुल्लाह बिन उबई पलट गया, ये लोग भी जो डावाडोल हो गए, लेकिन फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनको साबित कदम रखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया और जो है बातें हुई, फिर वो लोग जो है साबित कदम रहे। मुसलमानों की जो टोटल तादाद थी वो 1000 थी पहले, और जब उसमें से 300 निकल गए तब 700 बचे। अब इसी लश्कर को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मन को मगरिब की सिमत छोड़ते हुए एक मुख्तसर रास्ता, एक मुख्तसर रास्ते से उहद की जानिब पेश करनी थी। अब ये मुझे बताओ तब समझ में आएगा। आप लोग उहद गए हैं ना? नहीं गए? गए सब लोग। उहद का पहाड़ है, देखे उसके पहले बहुत पहले तो जबले रुबात जिस पर तीर अंदाज जो 50 तीर अंदाज खड़े हो ओके तीर बरसाया करते थे, उसके बगल में देखेंगे ना तो वो गहराई खाई, वो खाई है, वो वादी थी। और जो दूसरा रास्ता है, जो रास्ता उस वक्त आता था, उस मेन रास्ते को छोड़ के वो जो मैं खाई बता रहा हूँ उसके करीब और जो साइड में मतलब जो मेन जगह है जहाँ पर जंग हुई उसके और थोड़ा सा और बाएं जाएंगे आप, अगर उसको खुद के पहाड़ को आप सामने रखेंगे और खड़ग के उसको हर पीछे रखेंगे तो आपके बाएं साइड और जाएंगे तो आपको वो रास्ता मिलेगा जो अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तय किया था। वो खत्म हो गया, सब पट पट पटा गया है, उस पर है नहीं, लेकिन उस वक्त वो रास्ता जाता था और मेन रास्ते से हट के पतला रास्ता था, उसको उन्होंने इख्तियार किया और खुद की बुलंदियों को पुष्ट की तरफ पीछे की तरफ छोड़ दिया। अब रास्ता जो है, रास्ते जा रहे मदीना, देखिए यहाँ पे है मदीना इस साइड में है और उहद पहाड़ इधर। अब जा रहे इधर से जाते जाते जो है ऐसे घूमे तो पहाड़ जो उनके पीछे आ गया, और उसके बाद आके जो दो पहाड़ थे, एक पहाड़ है जबले रुमा जिसको कहते हैं वो, और उहद पहाड़, इन दोनों के दरमियान आके रुक गए। आप देखेंगे जबले रुमा के जब सामने खड़े होंगे इस तरह देखेंगे तो वहां पर मैदान है, थोड़ा मैदान दिखता है, जहां मस्जिद देख रहे मस्जिद और शुहदा की जो जगह है उसके बिल्कुल सामने इस साइड पे नहीं, इधर इस बाएं साइड पे देखेंगे आपको जो वहां पर अच्छा खासा जगह मिलेगी। असल जो मार्का हुआ था वो वहीं पे हुआ था, और मैं था अपने वालिद साहब के साथ था, हमारे वालिद साहब बता रहे थे एग्जैक्ट जगह बता रहे थे कि ये वो जगह है जहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान दो दांत जो है वो शहीद हुए थे। बिल्कुल उस जगह को बताया था कि इतने फासले में था, यहाँ जो खड़े थे उस वक्त इनको जो है नुकसान पहुंचाया गया। और फिर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब उनको ले जाके तलवार लगी थी यहाँ पे और उसके बाद धुल रही थी, वो जगह भी बताया कि देखिए ये जगह ये करीब की जगह इसी के करीब में वो बैठे हुए और यहाँ पे धुल रहे, और इधर पीछे मुसलमान थे तीर अंदाज थे, और इधर से पूरा लश्कर लगा हुआ था, और सामने जो है कुफारे मक्का। मैं अपने पढ़ के बता रहा हूँ जो छूट जाए थे, एक मुख्तसर रास्ते से उहद की जानिब पेशकदमी की, आगे बढ़ते चले गए और उहद की बुलंदियों को पुष्ट की जानिब छोड़ा। अब इससे जो है एक रास्ता ये निकलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो बाएं जाने के बजाय दाएं गए, बाएं जाने के बजाय दाएं चले गए, और जो जबले रुमात है जबले रुमात को अपने बाएं छोड़ते हुए पीछे पीछे गए, और ये ज्यादा जो है करीने के आस लगता है। मैं अगर बोर्ड पर बना सकूं तो बना दूं, आप जब हरम से आएंगे, हरम से आएंगे तो पहले आपको जबले रुमात मिलेगा, सीधे आगे जबले रुमात मिलेगा, तो वहां पर बाएं जाने के बजाय आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाहिने निकले, और जो गहराई है उससे होते हुए या उसके करीब से होते हुए वो जो पहाड़ और जबले रुमात के बीच में जगह है वहां पर घूम के चले गए, तो जो पहाड़ी या सिलसिला है वह पहाड़ का वो आपको पुष्ट करा, और ये ज्यादा सही लगता है दाहिने तरफ जाने वाले। वादी के सिरे पर, वादी देखिए वादी का नाम आ रहा है, आज भी देखेंगे तो वादी टाइप का है, कभी उसमें जो कचरा भरा हुआ है कुछ है, तरह की चीजें हैं वहां पर मौजूद है, बिल्कुल पहाड़ के लगे हुए हैं, वादी उतनी गहरी नहीं है, मिट्टी से पटी हुई है, लेकिन है वादी थोड़ी सी है। वादी के सिरे पर वाकई
अहद पहाड़ की घाटी में नुज़ूल फरमाया, इसका मतलब कि वहां पे जो नीची जगह थी, अब तो सब पटपटा के सही हो गया, वो पहले के गदमान था, उस वक्त घाटी में नुज़ूल फरमाया। इस तरह दुश्मन मुसलमानों और मदीने के दरमियान हायल हो गया। क्या समझे? दुश्मन बीच में आकर फंस गया। अब मुसलमान जो है, मुसलमान जो थे वो उन लोगों को पीछे की साइड में समझ लीजिए चले, और जो कुफार थे वो मदीने के और मुसलमानों के बीच में पिछले के करीब आ गए, और मदीना और मुसलमानों और मदीना के दरमियान हायल हो गए। ये जो है कुफार, तो कुफार ऐसी जगह पर आए कि पीछे से मुसलमान घेर लिए और इस साइड से पीछे से मदीना पहुंचे, कहीं जा नहीं सकते। मुसीबत ये थी कि इधर जाते हैं तो वो 50 लोग जो तीरंदाज थे वो थे, और इधर जो रास्ता था उससे निकलते हैं तो मुसलमान सामने खड़े हुए थे, पीछे भागते हैं तो मक्के का रास्ता मिलता है और उसके अलावा कुछ रास्ता ही नहीं मिलता। बहरहाल फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर को मरतब किया। अब जो फिर वहां पे सिटी कब किसको किधर किधर जाना, कहां कहां खड़े होना है, और अब्दुल्लाह बिन जुबैर अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कमान में जबले आइनैन, वही जबले रुवाद जिसको कहा जाता है, जबले आइनैन पर जो बाद में जबले रुवाद के नाम से मालूम हुआ, 50 तीरंदाज मुकर्रर कर दिए। आप देखेंगे अभी भी वो है, तो पहाड़ में जब चढ़ेंगे तो उसके दाहिने साइड में या जो मदीने की तरफ आप देखेंगे तो आपको गहराई और खाई मिलेगी, खाई मिले और वो अच्छी खासी चली गई, बहुत ऊपर तक चली गई। ये सिलसिला सब ने बाद में जब जंगे खंदक के वक्त खोदी गई, खंदक खोदी गई तो वो सिलसिला भी जाकर उसी में मिलाया गया था, और वो थोड़ा सा इधर उधर से होके मिला था, वो वादी में मिला देते वहां से लोग इधर उधर के रास्ते पर। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर को तरतीब दिया, मुरतब कर दिया, और अब्दुल्लाह बिन जुबैर अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कमान में मतलब यह था उनको उसका हेड बना दिया, सिपाह सालार बना के उनका हेड बना के वहाँ पे 50 तीरंदाजों को मुकर्रर कर दिया, और उनको ताकीद की कि जब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस ना बुलाए तब तक नहीं आना, चाहे जंग जीते या हारे इससे मतलब नहीं, लेकिन जब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना हो तब तक आना नहीं, वहीं पर डटे रहना है। लोग चले गए। अब देखिए हम जो नाफरमानी की सजा अल्लाह ताला ने औरत को दे देता है। इधर मुशरिकीन ने भी अपने लश्कर को मरतब किया और मैदान जंग की तरफ पेश करने की, उनकी औरतें सफों में घूम घूम कर और दुख बजा बजा कर, दुख पीट पीट कर लोगों को जोश दिला रही थी, और अशआर जो अरबी के अशआर थे उनको पढ़ रही थी, उसका तर्जुमा पढ़ देता हूँ या कहे तो अरबी पढ़ता हूँ, इन तकबलु नुआनिक, इन तुकबिलु नुआनिक व नुफरिशु नवारिक औ तुदबिरु नुफारिक फिराक गैर वाबिक। इसका मतलब ये होता है कि अगर पेश कदमी करोगे यानी जाओगे लड़ोगे तो हम गले लगाएंगे, तो औरतें कह रही तब जानते हैं जो अय्याश किस्म का आदमी रहता है तो उसको तो ये चीज़ें अच्छी लगती हैं, और कालीने बिछाएंगे, किसी के लिए कालीन बिछाना आती है रिवाज है, कोई बड़ा जो है मिस्टर से मिस्टर आ रहा हो तो कभी रेड कालीन बिछाई जाती है, कभी रफसी बिछाई जाती है, कभी नीली बिछाई जाती है, तो नाचने लोग जो बिछाते हैं तो एक इस्तेमाल करने का एक तरीका होता है किसी के, वो सभी कह रही हैं कि कालीन बिछाएंगे, और अगर पीछे हटोगे तो रूठ जाएंगे, रूठ के मतलब हम लोग छोड़ छाप देंगे जा जो करना है करो और अलग हो जाए। तो ये अरबी में इसको जो है बड़ा अपने अपने अंदाज में, गाने के अंदाज में, शेर के अंदाज में, वो सब जो है अपनी स्टाइल में कहा करते थे, उससे लोगों के अंदर जो कुफार मक्का थे उन लोगों के अंदर जोश आता था कि चलो कम से कम जो है कुछ नहीं मिलेगा, जब लड़ेंगे तो ये लौड़ियाँ ये जो औरतें हैं ये तो मिलेंगी हमें, तो जोश दिला रही थी और वो सब जो अपना तैयार हो रहे थे। उसके बाद जो है दोनों लश्कर करीब आ गए, और मुश्रिकीन का आलमबरदार और कुरैश का सबसे बहादुर इंसान, अब जब दोनों दोनों लश्कर आमने सामने हो गए
तो कुरैश का जो सबसे बहादुर आदमी है, इतना बड़ा लश्कर, 3000 का लश्कर है, और 3000 लश्कर में, 3000 के लश्कर में जो सबसे बहादुर इंसान था, उसने, उसका नाम था तलहा बिन अबू तलहा अब्दरी, वो आया बुला लेके, मैं लड़ूंगा और वो ऊंट पर सवार, जब लड़ने आ रहा है ऊंट कितना ऊंचा हो गया, कम से कम 7 फीट होता है, लगभग 7 फीट या उससे भी ऊंचे चला जाएगा शायद, अगर उसके कुहान देखा जाए तो शायद उससे भी ऊंचा हो जाएगा। उसने ललकारा, मुसलमानों को ललकारा कि कौन है जो मुझसे लड़ाई करे, कौन है जो मेरा मुकाबला करे, कौन किसी के पास हिम्मत है जो मुझसे लड़ सके, मैं परेश का या कुफारे मक्का में से जो आया हूँ सबसे बहादुर इंसान, उससे ज्यादा बहादुर नहीं थे जो मालूम रहते ना लोग। उसने तो ये सोचा था कि मैं जाऊंगा और जाके जो है लोगों को कत्ल करके चला आऊंगा। वो ललकारा तो इधर से जुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अब्दुल्लाह बिन जुबैर नहीं, जुबैर अब्दुल्लाह के वालिद थे, जुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और शेर की तरह जस रहा, शेर की तरह मतलब जैसे उड़ के जाते हैं बिल्कुल, जो उस तरह उड़ के गए और देखते देखते वो ऊंट के ऊपर चढ़ गए, एक ऐसे इतना तेजी में गए कि सीधे जाके ऊंट पर बैठ गए और उसको लेके जो नीचे गिर गए, उसको गर्दन से पकड़ा या उसको गर्दन से ही पकड़े थे, पकड़ के लेके नीचे आ गए और उसके बाद नीचे लाके सीधे दबा गए। ये उस अंजाम था जिसमें सबसे ज्यादा ताकतवर था, उसने जो मुबारजत की दावत दी या जो लड़ने की दावत दी उसका अंजाम दिया। फिर उसके बाद क्या था, जब ये एक आदमी मारा गया उसके बाद तो सब चलो मारो चलो लग जाओ, सब इकट्ठे लड़ने चालू कर दिए, दोनों तरफ से जंग चालू हो गए अच्छे खासा। जब ये चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि हजरत जुबैर अल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक झटके में जो है उसके ऊपर ऊंट के ऊपर पहुंचे, उसको लेकर नीचे आ गए, उतनी देर में कत्ल कर दिया उसको, जो था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे तकबीर जोर से लगाया, अल्लाहु अकबर, तकबीर ऐसे लगते हैं नारे तकबीर, हम लोग तो ये भी जुमला बोलते हैं नारे तकबीर, उसके बाद तो अल्लाह अकबर कहते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे तकबीर कहा, मुसलमानों ने भी नारे तकबीर जबरदस्त अंदाज में बुलंद किया, उसके बाद हर तरफ जंग के शोले भड़क उठे। अब मुख्तसर में कि खालिद बिन वलीद जो इस वक्त मुशरिकीन के सिपाह सालार थे, रसालदार थे, इसमें लिखा रसालदार मतलब वो मेन सिपाह सालार नहीं थे बल्कि किसी एक कमान के एक जो बटालियन थी उसके वो हेड थे। 3 बार कोशिश की हजरत खालिद बिन वलीद के दिमाग देखिए, 3 बार कोशिश की कि मुसलमानों की पुश्त पर चले जाए, ये तो चले जाएंगे तो बहुत बच जाएगा है क्या, मतलब 3 बार कोशिश की, जब जंग हो रही है खालिद बिन वलीद ने 3 बार कोशिश की कि पीछे से जाए और चक्कर काट के मुसलमानों को पीछे जाते जो हमला करते, और यही एक रास्ता जो था मुसलमानों को हराने का था, और कोई रास्ता नहीं था। लेकिन तीर अंदाज जो थे वो इस तरह तीर बरसाते उस जबल रुमा से कि वापस चले, 3 बार कोशिश की लेकिन कामयाब नहीं। उसके बाद मुसलमानों ने मुशरिकीन के अलमबरदारों पर अपना हमला मरकूज रखा, यहाँ तक कि उनका मुकम्मल सफाया कर दिया। अब जितने अलमबरदार थे, जितने बड़े बड़े सरकश किस्म थे, वो तकरीबन मारे गए। इसमें ये कुल 11 शख्स थे, उनके खात्मे के बाद झंडा जमीन पर आ गया, यानी जो मेन में थे जो झंडा उठाने वाले थे वो मारे गए, उसके बाद झंडा आगे गिर गया, मुसलमानों ने बकिया अतराफ पर हल्ला बोल दिया। अब जो मुसलमान चारों तरफ से मार काट करने लगे और जो जिसको माले गनीमत मिल रहा था उनके चक्कर में सफों की सफे जब मेन बिरादरी मारे गए तो उसके बाद जो मुसलमानों ने सफ के अंदर जाजा के सफ के अंदर मतलब जो बटालियन अलग अलग सब के अंदर जाजा के ऐसी मार मारी कि सबकी हालत खराब हो, बिल्कुल भाग निकले, करीब करीब भाग निकले थे। लेकिन उसके बाद जब मुसलमानों ने देखा कि काफिर भाग चुके हैं और वो दूर पहुंच गए हैं और अपना माल और दौलत छोड़ कर भागे हुए, तो मुसलमान जो थे लालच में आ गए, मुसलमान लालच में आ गए और उसके बाद जो है माले गनीमत लूटने लगे। और ठीक है वहाँ जो सामने थे वो लूट लेते रख लेते कोई बात नहीं था, जब ये चीज देखी जो ऊपर थे जब दुर्बाद पर थे उन लोगों ने देखा कि मुसलमान जंग तो कहीं हो नहीं रही, सब काफी भाग चुके हैं और
मुसलमान जो माल गनीमत लूट रहे हैं, हम इससे महरूम रह जाएंगे, कहीं ऐसा ना हो कि हम महरूम रह जाए। उनको देखकर उसमें से 40 आदमी जगह छोड़ने चले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमानी हुई, और 40 आदमी जब छोड़कर चले आए तो हजरत खालिद बिन वलीद ने 3 बार कोशिश करके हार चुके थे, मुसलमानों को नहीं पा रहे थे, वहां उस तरफ नहीं जा पा रहे थे। हजरत खालिद बिन वलीद ने देखा कि जब सिर्फ 10 आदमी बचे हुए हैं, उन्होंने 10 आदमी पर हमला कर दिया। वहां तो आसान था, भी 50 तीरंदाज थे तो 50 तीर आएगा तो उसका मुकाबला नहीं कर सकते, लेकिन 10 तीर आएगा तो 10 में से 5 का मुकाबला कर सकते हैं, 5 को रोक सकते हैं, 5 का मुकाबला कर सकते हैं। अल्लाह वो हजरत खालिद बिन वलीद जो देखे कि जब इसमें से आदमी आ गए, 40 आदमी आ गए, उन लोगों को पर हमला किया और 10 के 10 को खत्म कर दिया। अब वो हिस्सा खाली हो गया, अब उनको पूरा मौका मिल गया, वो चले गए वापस जहाँ से वो बार बार ट्राई कर रहे थे कि वो खाई में उतरे, और खाई में उतरने के बाद फिर जो घूम के आ जाए तो वो कामयाब नहीं हुए। अब उनका रास्ता खुल गया, अब क्या कि वो चक्कर काट के पूरा आए, पूरा पहाड़ के पीछे गए, पहाड़ के पीछे से आए और मुसलमानों पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। तो मुसलमान जो अब तक जीत कर खुशी मना रहे थे, माल गनीमत लूट रहे थे और जो है जश्न मना रहे थे, वो सब के सब अचानक हमले से बिल्कुल बौखला गए, बिल्कुल हवास बाख्ता हो गए। हजरत खालिद बिन वलीद ने जो जीती हुई बाजी थी उसको पलट दिया, यही रुक जाए थे, यही रुक जाते नमाज के बाद लिख दिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम लोग चल रहे हैं जंगे खुद के बारे में, और जहाँ तक पहुँचे हैं कि हजरत खालिद बिन वलीद जो थे वो मौका देखे जब मुसलमान लूट पाट करने लगे, माल गनीमत में हिस्सा लेने लगे, तो उन्होंने मौके पर गनीमत जाना और तीर अंदाज जो वहाँ से जंगे रुमान से छोड़ कर आ गए थे, उसमें 40 लोग छोड़ दिए, 10 लोग मौजूद थे, 10 लोगों का हम नहीं जाएंगे और बाकी जो है 40 लोगों ने छोड़ दिया था, तो 10 लोग जो बचे हुए थे उनको वहाँ पर पेश खदमी किया और सबको सबको शहीद कर दिया, सब शहीद हुए। अब रास्ता खाली हो गया, बिल्कुल खाली। खाली होने के बाद इन्होंने पीछे से हमला किया और मुसलमानों की जो सफ़े थी उसको उखाड़ रख दिया। उससे पहले या उसी दौरान हजरत हमजा रज़ी अल्लाहु तआला को शहीद हो गए, और हजरत हमजा रज़ी अल्लाहु तआला के शहीद होने का वाक़िया जो बड़ा दर्दनाक है। एक आदमी था उसको कत्ल कर दिया, आदमी का नाम सिबा बिन अरफ़ा, उसको सिबा वही जो चीर फाड़ करने वाले वो थे, सिबा बिन अरफ़ा जो था इसको कत्ल कर रहे थे। उसी दौरान में जो एक हबशी था और हबशी से उसके जो आका थे, उसका जो मालिक था, उसने सिर्फ ये वादा लिया था कि अगर तुम हजरत हमजा को कत्ल कर दोगे तो तुमको आज़ाद कर दोगे, ये शर्त। और जो हबशी था उसको किसी जंग से जो किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं था, कोई मतलब नहीं, चुपचाप आया और वो जो है निगाहें लगा के छिप के बैठ गए देवकर कि जहाँ पे हजरत हमजा दिखे उनको मैं अपना वार करूँ और उसके बाद वो आज़ाद हो जाए। उसका मकसद सिर्फ ये था, उसको ये नहीं था कि ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, ये मुसलमानों में क्या दर्जा रखते हैं, या उसको कुछ मतलब, सिर्फ अपनी आज़ादी मतलब। हबशी गुलाम जो था वो बड़ा माहिर हुआ था नेजा फेंकने, नेजा जाते हैं ना, नेजा फेंकने का बड़ा माहिर था। उसने जब देखा कि ये सिबा बिन अरफ़ा को हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिल्कुल कत्ल कर रहे हैं और गाफिल हैं चारों तरफ से, तो ऐसी जगह पर जहाँ वो चट्टान के पीछे छिपा हुआ था, जब देखा कि पूरा मौका उसने तीर और जो नेजा था उसको ऐसा मारा कि उनके नाक में आके लगी, नाक में मतलब फोता जो होता है उसमें लगी और वो चीरते हुए बाहर निकल गए, और उस वक्त वो गिरे और गिर के उसकी वही शहीद हो गए, उसके बाद जो है जगह ही नहीं।
अगर आदमी की जो शर्मगाह होती है उसमें हल्की भी चोट लग जाए तो कितना किस कदर बेचैन हो जाता है। तो हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला को बिल्कुल जो है उस उनके शर्मगाह में उसने टिका के मारा, वहां गिरे और खत्म। ये और उसको इससे मतलब नहीं था कि मैं किसको कर रहा हूं, उसको सिर्फ और सिर्फ अपने आजादी में गायब। बाद में मुझे याद नहीं आ रहा सही, बाद में हाँ जुबैर को मुतइन जो था वो उसने वादा लिया था, और जो हबशी था वो गालिबन मुसलमान हो गया था, तो बड़ा पछतावा भी हुआ था उसको। लेकिन उस वक्त जब उसने मारा था तो उसको क्या पछतावा, इस्लाम तो लाया नहीं था, वो तो जंग के लिए आया था और उसका मकसद तो जंग में शिरकत करना भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ हजरत हमजा वाली महतारों को शहीद करके अपना आज़ादी लेना था, सिर्फ उसका ये काम था। बहरहाल हजरत हमजा जो है, हजरत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस तरह शहीद हो गए और मुशरिकीन शिकस्त खा कर भाग खड़े हुए थे। अभी मतलब हजरत खालिद बिन वलीद उधर जाने से पहले वाक्य बता दें, जोश दिलाने वाली औरतें जो थी वो भी भाग गई थी, मुसलमानों ने मुशरिकीन को घेर लिया था, उन्हें मार भी रहे थे, माल गनीमत समेट भी रहे थे। ये अब वो चीज आई है जो मैं बता रहा था कि माल गनीमत भी समेट रहे थे। उसी मौके पर तीर अंदाजों ने गलती की और मोर्चा छोड़ दिया। जो जो जबल रुमान था, जबल रुमान पे 50 लोगों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेज के हिदायत दी थी कि वापस नहीं आना, छोड़ना नहीं जब तक हमारा हुक्म न हो कि अब आ जाओ, तब तक नहीं छोड़ना, चाहे मुसलमान शिकस्त खाए या जीत जाए। ये बाकायदा तंबीह की। और उसके बाद इन्होंने क्या किया, जब देखा कि सारे लोग जो माल गनीमत समेट रहे, भाई इंसान भी थे ना, सहाबे कराम होने के बावजूद जो है वो इंसान भी थे, और हर इंसान के अंदर खास तौर से जब गुर्बत के अंदर होता है तो माल गनीमत की लालच भी होती है, हिर्स भी होता है, ये इंसानी फितरी चीज है, इसमें कोई ऐब की बात नहीं। तो जब उन लोगों को देखा तो इन्होंने अपनी जगह छोड़ दी और जो ताकीदी हुक्म दिया गया था उसको जो है दरगुजर कर दिया। 40 आदमी नीचे उतर आए। खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मौके को गनीमत जाना और पहाड़ पर जो 10 आदमी बाकी रह गए थे उनका सफाया कर दिया, उनको शहीद कर दिया। 10 आदमी को शहीद करने में कितना दिन लगता है, और वो भी पूरी फौज जब आती लेके चलते उस खेल में, और चलाए होंगे अपने जानते हुए तो वो करते हैं, दफा करेंगे। फिर पहाड़ के पीछे से घूम कर, वही जो दुर्रा है उसके पीछे से घूम कर मुसलमानों की पुश्त पर आ रहे और उनको नरगे में देना चालू करते। इधर भी कुफार है और इधर भी हजरत खालिद बिन वलीद और उनका उनकी फौज थी, बीच में मुसलमान, पहले जो है काफिलों को उन लोगों ने रखा था, अब खुद बीच में आ गए। उनके सवारों ने एक नारा बुलंद किया जिसे मुशरिकीन ने पहचान लिया, होता ना अपनी अपनी आवाज लगाते मुसलमान अल्लाह अकबर करते थे, उन लोगों ने भी अपना नारा लगाया और जो इधर उधर भाग रहे थे जो मुशरिकीन जो थे वो भाग रहे थे, उन लोगों ने जब नारा सुना थे खालिद बिन वलीद के ग्रुप का तो वो सब जो सब के सब पलट गए। और एक औरत जो आदमी नहीं एक औरत जो थी वो अपना झंडा उठा ली, जो 11 आदमी मरे थे ना 11 जो झंडा उठाने वाले थे सबके सब कत्ल कर दिए गए। अब उसके बाद जो झंडा गया वो उठाने के लिए तैयार नहीं था और सब भाग के पीछे खड़े हो गए थे, दूर भाग चुके थे, जब आवाज सुने तो फिर वापस पलट के आ गए और औरतों में से एक औरत ने वो झंडा उठा लिया। चलो मतलब इस कदर आदमी जो जोशीला होता है ना, चाहे इधर से चाहे उधर से हो। फिर क्या था, बिखरे हुए मुशरिकीन उसके गिर्द सिमट आया और चप गए, यूं मुसलमान चक्की के दो पार्टों में उसके बीच में आ गए। अब तो मुसलमानों का नुकसान होना था, अब ऐसे ताबड़तोड़ जब हमला हुआ दोनों तरफ से, तब मुसलमान जो है 70 मुसलमान शहीद हुए थे, जिसमें हजरत हमजा और उसैन बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम जो है बहुत बड़ा बड़ा नाम था। ऐसी ही हालत में जब जो है मुसलमान चारों तरफ से घिर गए थे और माल गनीमत लूट रहे थे, वो जगह भी है जबल रुमान से जब आप सामने देखेंगे ऐसे नीचे खड़े हो गए तो वही जो मैदान है वही पे वही उसी जगह पर जंग हुई थी और वहीं पे जो मुसलमानों को घेर भी गए थे चारों तरफ से निपट गए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे तशरीफ फरमाते हैं और आपके साथ सिर्फ 7 अंसार
और दो मुहाजरीन थे, सिर्फ सात अंसार मदीने के यानी, और दो मुहाजरीन थे। आपने पहाड़ के पीछे से खालिद बिन वलीद के सवारों को नमूदार हुए थे देखा तो नहायत बुलंद आवाज में पुकारा, अल्लाह के बंदो मेरी तरफ आओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देख लिया कि तीरंदाज जो है वो अपनी जगह छोड़ दिए हैं और खालिद बिन वलीद पीछे से चक्कर काट के आ रहे हैं, तो ये जो है पहाड़ के एक तरफ थे, पहाड़ के ही किनारे एक तरफ थे, उन्होंने जोर से आवाज लगाई कि भाई सारे लोग जो मेरे पास आ जाए। अब बिखरे रहेंगे तो जाहिर सी बात है कि नुकसान उठाएंगे, लेकिन अगर इकट्ठा रहेंगे तो इकट्ठा जो होते हैं जब उसका हमला होता है वो अलग फायदा देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज लगाई कि अल्लाह के बंदे हो मेरी तरफ आ जाओ, ऊंची और आली आवाज लगाई, लेकिन उस आवाज को मुशरिकीन ने जो मुसलमानों की बनिस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज्यादा करीब थे पहले सुन लिया। जो दूर मुसलमान थे जो माल गनीमत लूट रहे थे इस साइड में और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर किनारे थे, उसके बीच में जो कुफार थे उन्होंने पहले ही सुन लिया हजरत खालिद बिन वलीद का जो आ रहा था और जो इधर आवाज सुन के आगे आ रहे थे ये सब पहले सुन लिए। उसका नतीजा क्या निकला कि मुसलमानों की नस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज्यादा करीब थे पहले उन लोगों ने सुन लिया और उनके एक दस्ते ने तेजी से आवाज का रुख किया। नौ लोग हैं, दो अंसार थे जो दो सात अंसार थे और दो मुहाजिरीन थे, तो सात और दो नौ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस लोग थे और उसके बाद पूरा जत्था इनकी तरफ आ निकला। आवाज की तरफ जो है रुख किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। ये वो वक्त था जब जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए। उनकी कोशिश थी कि मुसलमानों के पहुंचने से पहले पहले आपका काम तमाम कर, ये जो है उन लोग बात है दुश्मन दुश्मन होता है, चाहे वो मुसलमानों से हो चाहे किसी और से दुश्मनी हो, जब भी रहता है उनके सिपा सालार को जब कत्ल कर दे तो पूरी पार्टी जो वो पस्त हो जाती है। तो इन लोगों ने जब देखा मौका इतना बड़ा मौका कहाँ हाथ आने वाला, अकेला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ 10 लोग हो और उसके बाद जो है पूरा जत्था दोनों तरफ से उनका काफिलों का आ रहा हो, इससे अच्छा मौका क्या हो सकता है। उन्होंने ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए, उनकी कोशिश थी कि मुसलमानों के पहुंचने से पहले पहले आपका काम तमाम कर दे। इस मौके पर आपने फरमाया कौन है जो मेरा दिफा करे, जो हमसे दफा करे मेरा दिफा करे और उसके लिए जन्नत है। ये वो जगह थी जहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ दिफा करने पर जन्नत की बशारत दी और वो जन्नत में मेरा रफीक हो। ये भी एक चीज और भी है कि इससे मुसलमानों के अंदर जोश भी आएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत है मुसलमानों को वो और ज्यादा बढ़ेगी और उनको बचाने के लिए दौड़ते भागते टूट पड़ेंगे आ जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये कहा तो उस पर एक अंसारी ने आगे बढ़कर उन्हें पीछे धकेला और लड़ते लड़ते शहीद हो गए, यानी जो ग्रोह जो हमला कर रहा था ताबड़तोड़ उस पर जो है उस पर उन्होंने उसको रोकने की कोशिश की और इतना करीब थे मामला इतना करीब था बिल्कुल मतलब कितना कह मीटर का फासला था कुछ मीटर रह गया था, तो एक सहाबी अभी लड़ते लड़ते शहीद हो गए। उसके बाद मुशरिकीन ने फिर हमला किया और बिल्कुल करीब आ गए, बिल्कुल करीब आ गए। आपने फिर यही फरमाया यानी कि कौन मेरा दिफा करेगा उसके लिए जन्नत की बशारत है और वह जन्नत में मेरे साथ ऐसे है। तो दूसरे सहाबी जो थे उन्होंने पीछे उन लोगों का धकेला और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। अब एक एक आदमी समझिए हिम्मत यही है कि एक एक आदमी जब होता है जैसे इकट्ठा मारे जाएंगे वो भी शहीद हो। अब एक और दूसरे सहाबी ने बढ़कर उन्हें पीछे धकेला और वो भी लड़ते लड़ते शहीद हो गए। फिर तीसरे ने फिर चौथे ने यहाँ तक के सातों अंसारी अंसारी जो सहाबी थे सात अंसारी सातों सातों शहीद हो गए, सब के सब शहीद हो गए। जब सातवें अंसारी सहाबी गिर गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो कुरैशी मुहाजिर बचे, दो बचे, दो मुहाजिर थे ना, दो बचे, एक तलहा बिन उबैदुल्लाह और दूसरे सअद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अजमईन। चुनांचे अब मुशरिकीन ने अपना हमला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बरपा कर दिया।
इतनी जगह थी, अब मीटर का फासला था, ज्यादा दूर नहीं था। और एक एक तलहा बिन अब्दुल्लाह और दूसरे सैद बिन अबी वक्कास, अब मुशरिकीन ने हमला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मरकूज कर दिया, यहां तक कि आपको एक पत्थर लगा, अभी तलवार नहीं लगी, आपको एक पत्थर लगा जिससे आप पहलू के बल गिर गए, यानी जोर से लगा था, और आपका निचला दाहिना रुबाई दांत टूट गया, यानी ये कह लीजिए कि सीधे यहाँ जो रुबाई बिल्कुल ऊपर का और नीचे का जो जो दांत होता है बिल्कुल सेंटर का जो दांत होता है तो वो दांत, और इसमें निचला दाहिना ये टूट गया, निचला होंठ जख्मी होगा, तो थल से तो होंठ जख्मी हो जाता है, खुद सर पर निचला होंठ जख्मी हो गया, खुद सर पर टूट गई, गलत लिखा हुआ है, ये खुद जो कहते हैं धुल रही थी, अभी तो है इसमें वो मिटा हुआ है, वाव दिख रहा है और कुछ लग रहा है कि ऊपर है और बाकी कुछ नहीं दिख रहा, खौद है वो, जंग के वक्त जो पहनते हैं ऊपर सर पे हलवाई का, उसको खौद कहते हैं। अच्छा अच्छा, हाँ उसको खौद कहते हैं। अच्छा तो वो जंग ही हो, खौद सर पे टूट गई, ये कहा भाई काम जब पता सर पे टूट गई कि वो खौद ही टूट गया, अब उसको पता नहीं है क्या कहते हैं, और भी कुछ कहा जाता है, मैंने पढ़ा था उसको खौद कहते हैं, हम लोग उसको खुद पढ़ते थे, तो कोई भी खुद पढ़ेगा उसको, ये क्या होती है इसमें ना, वो बेटा हुआ वो पता नहीं है। हां बस ही बना खौद जो थी वो जो सर फैलाए अपने बचाव के लिए, हां ये तलवार की धार में लग से उससे टूट गई जिससे सर और पेशानी पर चोट आई, तलवार मारी थी आग से नीचे उभरी हुई हड्डी पर तलवार की जर्ब लगी, आग के नीचे आग से नीचे उभरी हुई हड्डी पर तलवार की जर्ब लगी, ये जो हड्डी हो गई, ये हड्डी, अब मैं पहले समझ रहा था ये वाली हड्डी ऊपर वाली नीचे नीचे वाली, ये जो हड्डी थी यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलवार की जर्ब लगी, लेकिन सोचिए कब अगर गहरे लग जाते तो पता नहीं कहाँ तक पहुंच जाता, अल्लाह ताला ने बचाना था जिससे सर और पेशानी में चोट आई, आग से नीचे उभरी हुई हड्डी पर तलवार की जर्ब लगी जिससे खौद की दो कड़ियां, यहाँ पे लिखा हुआ है खौद की जो दो कड़ियां थी वो अंदर धंस गए, यानी बड़ी जोर की तलवार, कंधे पर भी तलवार की एक सख्त जर्ब लग गई जिसकी तकलीफ एक महीने से ज्यादा आसर तक महसूस होती रही, अल्बत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डबल जिरह पहन रखी थी इसलिए वो कट न सके, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो जिरह पहनी थी, और इस यही वजह थी कि एक तो यहाँ आँख जो बच गई इससे भी बच गए, आँख को इतना ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा, वो सिर्फ तलवार लगने की वजह से जो उसकी कड़ी थी जो उसकी जो लोहे की का ये कह लीजिए कि जो हिस्सा था वो धंस गया, और जब कंधे पर मारा तो कंधे पर भी बच गए, तलवार लगी लेकिन हट गई, जोर से मारा अगर जिरह ना पहने तो हाथ कट सकता था, ये सब कुछ उसके बावजूद पेश आ गया कि दोनों परेशी जान पर खेल कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा कर रहे, दो मौजूद हैं लेकिन वो सब इतने ज्यादा थे कि उन दोनों लोगों के दिफा करने के बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जर्ब लगा रहे थे, हमला कर रहे थे, चुनांचे सात दिन अभी वक्कास ने इस कदर तीर चलाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तरकश के तीर उनके लिए बिखेरते हुए फरमाया चलाओ तुम पर मेरे माँ बाप फिदा, इससे बहुत बड़ी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सआद बिन वक्कास के लिए कही थी, और तलहा बिन उबैदुल्लाह ने तरह पिछले सब लोगों के बराबर लड़ाई लड़ी यहाँ तक कि उन्हें 35 या 39 जख्म आए, हजरत तलहा
अपने हाथ पर तीर तलवार रोक कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाया, जिससे उनकी उंगलियां जख्मी होकर शल हो शल खत्म हो गई। जब उनकी उंगलियां जख्मी हुई तो उनके मुंह से हिस, अरबी में हिस कहते हैं, हिस यानी हम लोग जो कहते सी कहते हैं, वो आवाज निकली। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम बिस्मिल्लाह कहते तो तुम्हें फरिश्ते उठा लेते और लोग देखते रहते। ये जो है तलहा बिन उबैदुल्लाह के बारे में, अगर तुम बिस्मिल्लाह कहते तो तुम्हें फरिश्ते उठा लेते और लोग देखते रहते। इस मुश्किल तरीन घड़ी में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम उतरे और आपकी तरफ से सख्त लड़ाई की। अब जो है अल्लाह तबारक तआला ने फरिश्तों को भेजा, जो दो फरिश्ते थे अब जाकर उतरे। कुछ मुसलमान भी पलट कर आपके पास आ गए और उन्होंने भी जम कर दिफा किया। सबसे पहले पलट कर आने वाले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला थे और उनके साथ अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला थे। अबू बकर ने चाहा कि आगे बढ़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से खौद की कड़ी निकाल दें, खौद की जो कड़ी थी उसको निकाल दें, लेकिन अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला ने इसरार करके, चूँकि साथ में थे, इसरार करके खौद की कड़ी निकाली, जिससे उनका अगला एक दांत गिर गया। किनका? उनका निकालने वाले हजरत अबू उबैदा, अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला इतनी इतनी टाइट थी जिससे उनका एक अगला दांत गिर गया। उसके बाद उन्होंने दूसरी कड़ी निकाली और दूसरा दांत भी गिर गया, दो दांत उनके निकल गए। उसके बाद आगे बढ़कर दोनों ने तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को संभाला, वो जख्मी थे, 39 या 35 जख्म लग चुके थे, मामूली नहीं था, बहुत बहुत था। फिर उनको इस दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू दुजाना, मुसअब इब्न उमैर, उमर बिन खत्ताब, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी आ पहुंचे। अब जो है लोग आ चुके थे और इधर उधर मुशरिकीन की तादाद भी बढ़ती गई, जब वो सब भी भागते इधर ही आ रहे थे। उनके हमले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सख्तर होते चले, यानी और ज्यादा जो है ताबड़तोड़ मुसलमान हमला करने लगे, मगर मुसलमानों ने भी बहादुरी से मुकाबला किया। कोई तीर चला रहा था, कोई दिफा कर रहा था, कोई लड़ भिड़ रहा था, कोई अपने जिस्म पर तीरों को रोक रहा था, यहाँ तक कि झंडा हजरत मुसअब इब्न उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में, अब जिसके हाथ से निकलता था वो दूसरे को थमा देता था, तो हजरत मुसअब इब्न उमैर के हाथ में आया। मुशरिकीन ने उनके दाहिने हाथ पर जोर से तलवार मारी और उनका हाथ कट गया, तलवार लगते तो फिर बचता नहीं हाथ। उन्होंने झंडा बाएं हाथ में पकड़ लिया, एक हाथ से कटा दाहिना कटा तो उन्होंने बाएं हाथ को, मुशरिकीन ने उसे भी काट दिया। उसके बाद उन्होंने झंडे पर घुटने के बल टेक कर सीने और गर्दन से के सहारे से लहराए रखा और इसी हालत में शहीद हो गए। उनको कत्ल करने वाला जो था उसका नाम था अब्दुल्लाह बिन पमरा। चूंकि हजरत मुसअब इब्न उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ज्यादा हमशक्ल थे, बहुत ज्यादा हमशक्ल थे, इसलिए कुफार ने समझा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया। चुनांचे उसने वापस पलट कर चीखते हुए कहा, मोहम्मद कत्ल हो गया, मोहम्मद कत्ल कर दिए गए। ये खबर तेजी से फैली और उसके नतीजे में मुशरिकीन का दबाव कम हो गया, क्योंकि उनके ख्याल में अब उनका मकसद पूरा हो चुका था। अब इंशाल्लाह उसके बाद जो है अगले बरस में आने के बाद हम सब